गुड मॉर्निंग। क्या कर रही हो? ब्रेकफास्ट कर रही हूँ। और तुम? मैं भी। ये देखो। ओह नाइस। तुम क्या खा रही हो? तुम भी सेंड करो। अरे यार, हाँ आइडिया। ये तुम्हारे घर पे बनता है? हाँ, मम्मा ने बनाया है। ऐसा ब्रेकफास्ट घर पे हो ही नहीं सकता। रुक जा। अच्छा, मम्मी ने बनाया है या गूगल ने? अब इसे क्या बताऊँ, हम तो ब्रेकफास्ट में